मैं आपसे कुछ अमीर अब्बास, मैंने आज तक कभी किसी की पर्सनल जिंदगी डिस्कस नहीं की और ना मैं करना चाहती हूँ, लेकिन चंद चीजें मैं जरूर आज बताना चाहूंगी। चंद सवाल आपके सामने रखने लगी हूँ, उनके जवाब भी मैं जरूर इंशाल्लाह करीब आपको बड़ी डिटेल में। सबसे पहले बात है कि ये बच्ची जो है, जो मरियम नवाज अब इस वक्त कह रही हैं अपने कि ऐसे पाकिस्तान को, पहले तो ये बताइए कि इस पाकिस्तान के अंदर जब आपने इम्तिहान दिया था मैट्रिक में और कॉलेज में आपको दाखिला नहीं मिला था कनेट कॉलेज में, तो आपके अब्बा उस जमाने में चीफ मिनिस्टर हुआ करते थे, तो आपके अब्बा ने मिसेस फैलबूस को बाहर निकाल मारा और फिर आपके अब्बा के खिलाफ जलसे जुलूस हुए। आपके दाखिले के लिए आपके वालिद साहब ने अपनी प्राइम मिनिस्ट्री, अपनी चीफ मिनिस्ट्री इस्तेमाल की और उन्होंने उस कॉलेज की प्रिंसिपल जो एक बड़ी इज्जतदार खातून थी उनको वहां से हटा मारा और फिर लड़कियों के प्रोटेस्ट के ऊपर उनको वापस लाना पड़ा और फिर इनका दाखिला जो है लाहौर कॉलेज में हुआ। उसके बाद लाहौर कॉलेज में से मुझे ये बताइए कि इनके कितने नंबर आए थे जिसके बेसिस पे इनका आर्मी मेडिकल कॉलेज में दाखिला हुआ, वो जरूर मुझे बताना है आप। आर्मी मेडिकल कॉलेज में 3 महीने अटेंड करके ये किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज, जिसमें सबसे ऊपर के मेरिट जो जितने सबसे ऊपर का मेरिट का जो कॉलेज है, जिसमें द क्रीम ऑफ पंजाब वुड ऑलवेज कम, उस कॉलेज में ये माइग्रेट होके आ गई। कैसे आई? अब्बा जान प्राइम मिनिस्टर थे पाकिस्तान के उस वक्त। उसके बाद इनके अपना जब फर्स्ट प्रोफेशनल की बारी आई, इनके नंबर जो थे ना, इनकी जो अटेंडेंस थी वो काफी नहीं थी, तो वो जो उस जमाने की फिजियोलॉजी की प्रोफेसर थी उन्होंने इनका दाखिला रोक लिया। इनके अब्बा जान ने उस प्रोफेसर को बाहर मारा, ओएसडी बना दिया। अब मैं पूछना चाह रही हूँ, जिस बच्ची की ट्रेनिंग इस तरह की हुई हो कि वो घर जाके कहती हो अब्बू अब्बू मुझे दाखिला नहीं मिला, तो अब्बू उठा के प्रिंसिपल को बाहर फेंक दे। अब्बू अब्बू अब मुझे यहाँ दाखिला नहीं मिला, तो एक स्पेशल सीट क्रिएट हो जाए। अब्बू मैंने यहाँ नहीं पढ़ना, मैंने अब किंग एडवर्ड में पढ़ना है, तो अब्बू उसको ट्रांसफर कर दें किंग एडवर्ड अगेंस्ट। यानी सबसे बड़ी बात है, द पर्सन हु होल्ड्स द हाईएस्ट पब्लिक ऑफिस, वो रोजाना रूल्स तोड़ता था इस लड़की के लिए। उसे क्या पता? उसको मैंने जितनी बातें कही है, इसको कहो आए आके खड़ी होकर मेरे सामने कहे कि जो मैंने बात कही है गलत कही है। इस बेचारी को क्या पता कि रूल्स क्या होते हैं? बस आपने तो क्या पता असूल क्या होते हैं? आपने तो बात वाज़ेह कर दी ना, प्रिंसिपल्स क्या होते हैं?